हेलो बच्चों क्लास 10th में चैप्टर स्टडी कर रहे थे हाउ टू ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस और फ्लावरिंग प्लांट में हमने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात स्टार्ट कर दी थी। सो आवर टुडेज कॉन्सेप्ट इज सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स और ह्यूमंस। ठीक है बच्चों, तो ह्यूमन में या एनिमल में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के कॉन्सेप्ट को डिस्कस करेंगे। बेसिकली यहाँ पे अभी हम एनिमल्स पे बात कर रहे हैं। So concept is sexual reproduction in animals. You all know that what is sexual reproduction? The reproduction in which two organisms participate with the involvement of their gametes. और gametes क्या होते हैं बच्चों? Sex cells या reproductive cells, germinal cells जिनको हम gametes कहते हैं। Male gamete को हम क्या नाम देते हैं? Sperm। क्या देखेंगे? Animals में male gamete क्या कहलाता है? Sperm and female gamete क्या कहलाएगा? Ovum। फीमेल गैमेट इज नॉन एज ओवम। और स्पर्म और ओवम में नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स जो हैं बच्चों क्या बताया? स्पर्म एंड ओवम में नंबर ऑफ क्रोमोसोम वन सेट क्रोमोसोम प्रेजेंट होगा, ओनली हाफ सेट क्रोमोसोम कह सकते हैं, यानी कि पेयर्ड फॉर्म में नहीं होंगे। जैसे कि ह्यूमन बॉडी में क्रोमोसोम का कितना नंबर होता है? 23 पेयर्स यानी कि 46, बट स्पर्म में ओनली 23 क्रोमोसोम प्रेजेंट होंगे या ओवम में भी ओनली 23 क्रोमोसोम प्रेजेंट होंगे। ओके, दे आर हैप्लॉइड नॉट डिप्लॉइड। अब कॉन्सेप्ट क्या आता है बच्चों? फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन क्या है इस चीज को आप समझिए। वी कैन से द फ्यूजन ऑफ मेल एंड फीमेल गैमेट इज कॉल्ड फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन क्या हो जाएगा? मेल गैमेट का फीमेल गैमेट के साथ में फ्यूजन हो जाना, इंटरमिक्सिंग हो जाना। This process is known as either fertilization or syngamy। एक ही बात है, चाहे fertilization बोलिए या फिर syngamy बोलिए। So what is the male gamete here? Sperm, and what is female gamete here? Ovum। So we can say the fusion of sperm with ovum। sperm का ovum के साथ में fusion हो जाना, ये phenomena क्या कहलाएगा? This phenomena is known as fertilization। अब देखें कि ह्यूमन में या किसी भी एनिमल में फर्टिलाइजेशन की एक प्रोसेस क्या है, किस तरीके से प्रोसेस होगी। दिस इज एग और ओवम जो हमने बना रखा है यहाँ पे। सर्कुलर बहुत बड़ा साइटोप्लाज्म, डेंस साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस प्रेजेंट होगा, और यहाँ पर एक मोटाइल यानी कि मूव करने वाला क्या आता है? स्पर्म आता है। स्पर्म में आगे उसका हेड है, उसका न्यूक्लियस, एंड ऊपर क्या प्रेजेंट है? टेल पीछे की तरफ, जिसमें फ्लैजेला की वजह से ये मूव करता रहेगा। एक बार में मिलियंस ऑफ स्पर्म फीमेल बॉडी के अंदर ट्रांसमिट होते हैं, ट्रांसफर होते हैं। आउट ऑफ दिस मिलियंस ऑफ स्पर्म एक स्पर्म आगे बढ़ेगा और ओवम को फ्यूज करेगा, उसके अंदर एंटर करेगा और अपना न्यूक्लियस अंदर डिस्चार्ज कर देगा। स्पर्म एंटरिंग द ओवम, और बच्चों न्यूक्लियस यहाँ पे क्या कर दिया? डिस्चार्ज कर दिया, और उसकी टेल पीछे रहेगी। टेल ऑफ स्पर्म लेफ्ट आउट, टेल अंदर नहीं जाएगी, और ओवम के ऊपर एक जिलेटिनस लेयर चढ़ जाएगी कि कोई दूसरा स्पर्म इस पे अटैक नहीं करे, और ये प्रोसेस हो गई। दिस इज कॉल्ड फर्टिलाइजेशन, और जो बन गया दिस इज कॉल्ड फर्टिलाइज्ड एग। ओके, अब बच्चों यहाँ पे ध्यान दें कि ओवम जो है वो नंबर ऑफ क्रोमोसोम n था, हैप्लॉइड, डबल में नहीं था, सिंगल पेयर था। ओके, स्पर्म में भी n था, n और n मिलके क्या बन गया? 2n, यानी कि पेयर्ड बन गए। That's why क्वेश्चन आता है कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जब दो ऑर्गेनिज्म पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो नंबर ऑफ क्रोमोसोम डबल क्यों नहीं होते? यानी ह्यूमन में 46 के बजाय उसका डबल 92 क्यों नहीं हो जाता? बिकॉज स्पर्म एंड ओवम जो गैमेट्स का फ्यूजन है, गैमेट्स आर हैप्लॉइड, उनमें 23 क्रोमोसोम ही प्रेजेंट हैं। तो ये 23 प्लस 23 कंबाइन होकर 46 बनेगा, जो आपका डिप्लॉइड बन जाएगा। दैट्स व्हाई 46 ही रहेंगे। दिस जाइगोट जो बना है फर्टिलाइज्ड एग या फिर जाइगोट नाम देंगे। दिस जाइगोट विल डिवाइड फर्दर, ये लगातार इसका डिवीजन होता रहेगा। अभी ये सिंगल सेल है, सिंगल से डबल सेल बनेगी, 2 से 4, 4 से 8, 8 से 16, 16 से 32, 64, इस तरीके से इसका डिवीजन चलता जाएगा। और डिवाइडिंग जाइगोट कहलाता है एम्ब्रियो। ध्यान रखेंगे बच्चों, जब जाइगोट डिवाइड होता है तो उसको हम क्या नाम देते हैं? यही आगे चल के किसमें कन्वर्ट होगा? एम्ब्रियो। और ये एम्ब्रियो फर्दर और ज्यादा डिवाइड होके फीटस में कन्वर्ट होगा। व्हाट डू यू मीन बाय फीटस? अनबॉर्न बेबी, जो फीमेल बॉडी के अंदर प्रेजेंट होता है बेबी, दैट इज कॉल्ड फीटस। ओके,
नाउ ये तो हो गया बच्चों फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस, मैंने समझा दी कि फर्टिलाइजेशन कैसे हो रहा है। अब हम एनिमल्स को डिस्कस कर रहे हैं, तो देयर आर टू टाइप ऑफ फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन को हम कितने टाइप में क्लासिफाई करते हैं? दो टाइप में। वन इज कॉल्ड इंटरनल फर्टिलाइजेशन, सेकंड वन इज कॉल्ड एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। लेट्स सी व्हाट डू यू मीन बाय इंटरनल एंड व्हाट इज एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, दोनों में डिफरेंसेस क्या है? ओके, इंटरनल फर्टिलाइजेशन समझिए, इट इज अ टाइप ऑफ फर्टिलाइजेशन व्हिच टेक्स प्लेस इनसाइड द फीमेल बॉडी। That means when fusion of male and female gamete takes place inside the female body, female body के अंदर sperm ट्रांसफर हो जाएगा। मेल गैमेट जो है उसका ट्रांसफर किसके अंदर? फीमेल बॉडी के अंदर, और उसके अंदर ही फीमेल बॉडी के अंदर ही स्पर्म का फ्यूजन हो जाएगा किसके साथ? ओवम के साथ। तब फर्टिलाइजेशन क्या कहलाएगा? इंटरनल फर्टिलाइजेशन। और कंप्लीट जो डेवलपमेंट है बेबी का या ऑर्गेनिज्म का, जाइगोट का, वो फीमेल बॉडी के अंदर ही होगा। तो बच्चों जो हायर एनिमल्स हैं, हायर ऑर्गेनिजम्स, अब कौन कौन से हायर ऑर्गेनिजम्स होते हैं? या तो बर्ड्स हैं या फिर मैमल्स। मैमल्स में ह्यूमन, डॉग, कैट, ये सब चीजें आ जाती हैं, काउ, बफेलो। इन सब में कौन सा फर्टिलाइजेशन होगा? इंटरनल फर्टिलाइजेशन। ओके, सो द फर्टिलाइजेशन व्हिच अकर इनसाइड द फीमेल बॉडी इज कॉल्ड इंटरनल फर्टिलाइजेशन। ओके, स्पर्म फीमेल बॉडी के अंदर इंट्रोड्यूस किया कर दिया जाएगा मेल बॉडी से बाय द प्रोसेस ऑफ कोपुलेशन। ओके, कोपुलेशन की एक्टिविटी की वजह से स्पर्म फीमेल बॉडी के अंदर डिस्चार्ज कर दिया जाएगा, जहां पे वो ओवम से कंबाइन होके और जाइगोट में कन्वर्ट हो जाएगा। सेकंड वन इज कॉल्ड एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। एक्सटर्नल we can say when the fertilization takes place outside the female body। fertilization की प्रोसेस कहां पर हो रही है बच्चों? फीमेल बॉडी के बाहर, नॉट इनसाइड, इट इज आउटसाइड द फीमेल बॉडी, देन इट इज कॉल्ड एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। ओके, नाउ अब ये होगा कैसे? तो इन एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन जनरली ये लोअर एनिमल में होता है, ये ध्यान रखेंगे, लाइक फ्रॉग, फिशेस, ठीक है ना। यानी कि जनरली हम किस में बता रहे हैं ये जो प्रोसेस है? या तो एम्फीबियंस में या फिर स्पीसीज में होगा। द स्पर्म एंड ओवम बोथ आर डिस्चार्ज इन द वाटर। मॉइस्चर वाले एनवायरनमेंट में या फिर वाटर में क्या कर दिया जाएगा? स्पर्म और ओवम दोनों को डिस्चार्ज कर दिया जाएगा, और ये स्पर्म और ओवम आपस में वहीं जाके फ्यूज हो जाएंगे। तो फर्टिलाइजेशन तो हुआ, बट कहाँ पे? आउटसाइड द फीमेल बॉडी, और वहां से जाइगोट बन जाएगा और वही डिवाइड होकर नया एम्ब्रियो बन जाएगा, नया ऑर्गेनिज्म का फॉर्मेशन हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो ये प्रोसेस कहां हो रही है? ध्यान रखेंगे, आउटसाइड द फीमेल बॉडी। एग्जांपल क्या था? एम्फीबिया, जैसे कि फ्रॉग, देन फिशेस। ओके, ये सब इसके एग्जांपल हो जाएंगे। तो ये तो बच्चों हमने कुछ आइडिया दिया आपको सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे हो रहा है और किन किन ऑर्गेनिजम्स में हो रहा है। इसके टाइप्स क्या क्या हैं? दो टाइप आपने समझ लिए, इंटरनल फर्टिलाइजेशन एंड एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। ओके, अब कॉन्सेप्ट क्या आता है? व्हाट आर द एडवांटेज ऑफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन? लेट्स सी, इसको बहुत अच्छे से समझिए कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इज वेरी ग्रेट फिनोमिना फॉर द सर्वाइवल ऑफ द ऑर्गेनिज्म। व्हाई? यू ऑल नो दैट इन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन टू ऑर्गेनिज्म पार्टिसिपेट। बच्चों दो ऑर्गेनिज्म का पार्टिसिपेट हो रहा है, हमको पता है। वन इज मेल, जिसको हम मदर कंसीडर फादर कंसीडर कर रहे हैं, एंड सेकेंड वन इज कॉल्ड फीमेल, दैट इज मदर। तो जो ऑर्गेनिज्म में कैरेक्टरिस्टिक्स आएंगे वो दोनों ही पेरेंट के कैरेक्टरिस्टिक्स आएंगे। फ्यू कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मदर एंड फ्यू फ्रॉम फादर। तो इससे क्या होगा कि ऑर्गेनिज्म में वेरिएशन आने के चांस हैं, कि ऑर्गेनिज्म किसी भी एक पेरेंट की 100% कॉपी नहीं होगा। वेरिएशन दैट मीन डिफरेंसेस इन द ऑर्गेनिज्म। ऑर्गेनिज्म में डिफरेंसेस आएंगे और ये डिफरेंसेस उसको सर्वाइवल एडवांटेज प्रोवाइड करते हैं। दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। व्हाई सर्वाइवल एडवांटेज? कि बाई चांस अगर फादर में कोई खराब कैरेक्टर है, ओके, जो उसके जेनेटिक कैरेक्टर से चला हुआ आ रहा है, नॉट गुड, और जब फर्टिलाइजेशन हुआ तो वो कैरेक्टर 50% चांस है आने के, 50% नहीं भी आने के, और मदर में उसका कॉम्प्लीमेंट्री कैरेक्टर अच्छा कैरेक्टर है, तो डेफिनेटली मदर बॉडी से जो कैरेक्टर निकल के आएगा, बाई चांस वो अच्छा कैरेक्टर अगर इसके ऑर्गेनिज्म की बॉडी में आ गया, तो उसके सर्वाइव करने के एडवांटेज क्या हो जाएंगे? बढ़ जाएंगे। एक जनरल एग्जांपल समझिए, नॉर्मल बैक्टीरिया जो हैं 40 डिग्री के आसपास मर जाते हैं, बट बाई चांस कोई ऐसा बैक्टीरिया बन गया सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से जो मोर देन 40 डिग्री पे सर्वाइव कर सकता है, तो ये उसके लिए सर्वाइवल एडवांटेज हुआ।
कि 40 डिग्री टेम्परेचर पे बाकी ऑर्गेनिज्म, बाकी बैक्टीरिया मर जाएंगे बट वो जिंदा रहेगा। तो कहने का मतलब है कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जब 2 ऑर्गेनिज्म का पार्टिसिपेशन होगा तो इसमें अच्छे कैरेक्टर जनरली आने के चांसेस हैं, जो नेक्स्ट जनरेशन टू जनरेशन पास ऑन होते जाएंगे और ऑर्गेनिज्म को सरवाइव करने में एडवांटेज प्रोवाइड करेंगे। सो वेरिएशन इज फाउंड इन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, दैट वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखेंगे। क्या बनता है वेरिएशन, दैट मीन डिफरेंसेस। पेरेंट्स से थोड़ा सा अलग कैरेक्टर आएगा किसमें, बच्चों में, विच प्रोवाइड सर्वाइवल एडवांटेज। ओके, अब बात वही आएगी वे पेरेंट्स अलग कैरेक्टर क्यों, क्योंकि कुछ कैरेक्टर फादर के और कुछ कैरेक्टर मदर के, तो 100% वो आइडेंटिकल कॉपी तो है नहीं, जिसकी वजह से उसको क्या मिलेगा, सर्वाइवल एडवांटेज मिल जाएगा। ओके बच्चों, तो ये तो कॉन्सेप्ट हुआ, लिख लीजिए। बच्चों इस सेगमेंट में हम डिस्कस करने जा रहे हैं प्यूबर्टी। व्हाट डू यू मीन बाय प्यूबर्टी? वी कैन से द एज ऑफ सेक्सुअल मैच्योरिटी। ओके, बॉयज और गर्ल्स में वो पर्टिकुलर एज जिसमें सेक्सुअल मैच्योरिटी डेवलप होने लग जाती है, दैट एज इज कॉल्ड प्यूबर्टी। इसको नॉर्मली हम एडोलसेंस भी कहते हैं, ठीक है, प्यूबर्टी और एडोलसेंस। ओके, और इस टाइम पे क्या हो जाएगा कि मेल बॉडी में स्पर्म का प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाएगा और फीमेल बॉडी में ओवम का फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाएगा विद द हेल्प ऑफ देयर सेक्स हार्मोन। एंड व्हाट आर द सेक्स हार्मोन? मेल का जो सेक्स हार्मोन है दैट इज कॉल्ड टेस्टोस्टेरोन एंड द फीमेल सेक्स हार्मोन इज कॉल्ड एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरोन। ओके, सो प्यूबर्टी अभी मैंने आपको समझा दिया, एक बार रीड कर लेते हैं। द एज एट विच द सेक्स हार्मोन दैट इज गैमेट्स, मतलब एंड गैमेट, या तो सेक्स हार्मोन या हम गैमेट के प्रोडक्शन को समझ लें, बिगिन टू प्रोड्यूस एंड द बॉय एंड गर्ल बिकम सेक्सुअली मैच्योर। ठीक है, बॉय और गर्ल में सेक्सुअली मैच्योरेशन आने लग जाएगा एंड दे आर एबल टू रिप्रोड्यूस। साइंटिफिकली हम ये नहीं कहते कि यही सही एज है रिप्रोडक्शन की, बट उनमें वो रिप्रोडक्शन की एबिलिटी आ जाती है। ओके, इस कॉल्ड प्यूबर्टी। अब व्हाट इज द एज ऑफ प्यूबर्टी? देखिए, जनरल हम एवरेज एज की बात करते हैं, हालांकि ये क्लाइमेटिक कंडीशन पे भी डिपेंड कर रहा है और आपके खान पान पे भी डिपेंड करता है। द एज ऑफ सेक्सुअल मैच्योरिटी और प्यूबर्टी इन बॉयज इज 13 to 14 ईयर। 13 से 14 साल के एज में बॉयज में सेक्सुअल मैच्योरिटी आना स्टार्ट हो जाता है एंड प्यूबर्टी की प्रोसेस स्टार्ट हो जाती है। एंड व्हाट इज इन गर्ल्स? इन गर्ल इट इज 11 to 12 ईयर। 11 से 12 साल की एज में गर्ल्स में सेक्सुअल बिहेवियर या सेक्सुअल मैच्योरिटी का टाइम पीरियड स्टार्ट हो जाएगा। ओके, नाउ व्हाट आर डिफरेंट चेंजेस बाय विच वी कैन आइडेंटिफाई द एज ऑफ प्यूबर्टी और द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ प्यूबर्टी? भाई बॉडी में क्या क्या चेंजेस होंगे जिससे ये पता लग जाए कि ऑर्गेनिज्म इज सेक्सुअली मैच्योर? ओके, सो देयर आर डिफरेंट चेंजेस। देखिए, पहला कॉन्सेप्ट आता है प्राइमरी सेक्सुअल कैरेक्टर। एंड व्हाट डू यू मीन बाय प्राइमरी सेक्सुअल कैरेक्टर? कि सेक्स ऑर्गन देख के पता लगाया जाए कि आइदर ऑर्गेनिज्म मेल है या फीमेल है। ओके, तो मेल की अगर हम बात करते हैं, पेनिस इंडियन कॉन्सेप्ट में बोलते हैं, अदरवाइज पीनस एक प्रोनाउंसिएशन किया जाता है, उसका देख के आइडेंटिफाई किया जाता है कि ऑर्गेनिज्म इज मेल। फीमेल में वेजिना और वेजाइना, इसको देख के आइडेंटिफाई किया जाता है कि फीमेल, आइदर ऑर्गेनिज्म इज फीमेल और नॉट। बट दीज आर दी प्राइमरी सेक्सुअल कैरेक्टर जो जन्म के साथ में सिंस बर्थ ऑर्गेनिज्म की बॉडी में प्रेजेंट होंगे। बट दोज कैरेक्टर विच डेवलप्ड एट द टाइम ऑफ प्यूबर्टी, ऐसे कैरेक्टर जो प्यूबर्टी के टाइम पर ही मेल और फीमेल में अलग अलग डेवलप होते हैं, दे आर नोन एज सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर। जिन कैरेक्टर को देख के ये एहसास किया जाए कि आइदर ऑर्गेनिज्म मेल है या फिर फीमेल है। सो व्हाट आर द डिफरेंट सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर? इस चीज को समझते हैं कि मेल्स में क्या सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर डेवलप होंगे, जो डिफरेंट हार्मोन्स बॉडी में बन रहे हैं एट द टाइम ऑफ प्यूबर्टी और एडोलसेंस, और फीमेल में क्या क्या सेक्सुअल कैरेक्टर डेवलप होंगे एट द टाइम ऑफ प्यूबर्टी और एडोलसेंस। तो मेल की अगर हम बात करते हैं, हम देखिए एग्जाम में क्वेश्चन आता है व्हाट आर द सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स। ओके, मेल में भी और फीमेल में भी। तो मेल में पहला कैरेक्टर आता है एनलार्जमेंट ऑफ पीनस एंड स्क्रोटम, कि मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट दैट इज पीनस या पेनिस भी इसको प्रोनाउंस करते हैं, उसकी ग्रोथ हो जाए, उसका डेवलपमेंट होना स्टार्ट हो जाए।
और साथ में स्क्रोटम, उसके ऊपर की जो कवरिंग है, टेस्टिस के ऊपर की जो कवरिंग होती है, ओके, दैट इज कॉल्ड स्क्रोटम, तो उसकी ग्रोथ होने लग जाती है, टेस्टिस की साइज बड़ी होने लग जाएगी और पीनस का डेवलपमेंट होने लग जाएगा, एक्टिविटी उसकी डेवलप होने लग जाएगी। दिस इज सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर इन मेल। फर्स्ट सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर। सेकंड, ब्रॉडनिंग ऑफ शोल्डर्स, कंधों का चौड़ा हो जाना, मस्कुलर बॉडी हो जाना, मसल्स का फॉर्मेशन होना, है ना, मस्कुलाइन कैरेक्टरिस्टिक्स डेवलप होने लग जाते हैं एट द टाइम ऑफ प्यूबर्टी। डीपनिंग ऑफ वॉइस, आवाज का भारी हो जाना। इस केस में आप लोगों ने चेंजेस ऑब्जर्व किए होंगे कि जब बच्चे की उम्र 13 से 14 साल की होती है तो उसकी वॉइस क्वालिटी में चेंज होने लग जाता है, ओके। शुरू में आवाज काफी फटने लग जाती है क्योंकि ये लैरिंक्स वाला एरिया जो है वो डेवलप हो रहा है और आवाज क्रैक हो रही है, बट थोड़े टाइम के बाद तो नॉर्मल तो होता है बट मस्कुलाइन वॉइस डेवलप होने लग जाती है। अब यहां से हम वॉइस को सुन के डिफरेंशिएट कर सकते हैं कि ये आदमी की आवाज है या लड़के की आवाज है या लड़की की आवाज है, बट 8-9 साल की एज तक हम आइडेंटिफाई नहीं कर सकते क्योंकि उसमें सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर डेवलप नहीं हुए हैं। सो डीपनिंग इन वॉइस, आवाज का भारी हो जाना, क्या बड़े समझ रहा है। फिर ग्रोथ ऑफ बियर्ड एंड मुस्टाच, दाढ़ी मूंछ का आना, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स, है ना, कि फेशियल हेयर, दाढ़ी का आना, मूंछ का आना, ठीक है ना, तो फेशियल हेयर का डेवलपमेंट हो रहा है या फिर हम कह सकते हैं कि बियर्ड और मुस्टाच का ग्रोथ हो जाएगी ऑन द फेस, ओके। देन ग्रोथ ऑफ एक्सिलरी हेयर, एक्सिलरी हेयर दैट मीन ग्रोथ ऑफ हेयर इन आर्मपिट एरिया, है ना, बगल में या आर्मपिट वाले एरिया में जो हेयर की ग्रोथ होती है, दैट हेयर इज नॉन एज एक्सिलरी हेयर। तो काफी ज्यादा अमाउंट में हेयर की ग्रोथ होने लग जाती है एक्सिलरी पोर्शन में। एंड प्यूबिक हेयर दैट मीन द ग्रोथ ऑफ हेयर अराउंड द जेनाइटल एरिया, सेक्स ऑर्गन के चारों तरफ जो हेयर का ग्रोथ हो रहा है, दिस इज कॉल्ड प्यूबिक हेयर। तो ये भी किस टाइम स्टार्ट हो जाता है, एट द टाइम ऑफ सेक्सुअल मैच्योरिटी। एंड द लास्ट कैरेक्टर दैट इज सेक्सुअल डिजायर, कि ऑर्गेनिज्म में, पर्सन में, मेल में सेक्सुअल कैरेक्टर का डिजायर डेवलप होने लग जाता है ना, सेक्सुअल फैंटेसी डेवलप होने लग जाती है, अट्रैक्शन टुवर्ड्स द गर्ल्स। ये कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स किसमें डेवलप होने लग जाएंगे, मेल्स में, एट द टाइम ऑफ प्यूबर्टी, ओके। व्हाट इज मेल सेक्स हार्मोन? द मेल सेक्स हार्मोन इज टेस्टोस्टेरोन। ध्यान रखेंगे, व्हाट इज द मेल सेक्स हार्मोन बच्चों, टेस्टोस्टेरोन। टेस्टोस्टेरोन वर्ड आया टेस्टिस से, ओके। टेस्टिस जो हार्मोन सिक्रेट कर रहा है, दिस इज कॉल्ड टेस्टोस्टेरोन, ओके। अब बात करते हैं सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर इन फीमेल बॉडी में। व्हाट आर डिफरेंट कैरेक्टर व्हिच गर्ल्स अक्वायर एट द टाइम ऑफ प्यूबर्टी एट द एज ऑफ 11 to 12 ईयर, ओके। द फर्स्ट कैरेक्टर इज ग्रोथ ऑफ ब्रेस्ट और मेमरी ग्लैंड, ओके, कि फीमेल बॉडी में मेमरी ग्लैंड्स का डेवलपमेंट होने लग जाएगा, यानी कि ब्रेस्ट का डेवलपमेंट होने लग जाता है, मिल्क फीडिंग ग्लैंड्स का डेवलपमेंट होने लग जाता है, जो कि मैमल्स का एक बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स है। यही ऑर्गेनिज्म ह्यूमन को मैमल में क्लासिफाई कर रहा है कि मेमरी ग्लैंड्स प्रेजेंट होंगी जिससे कि चाइल्ड को मिल्क फीडिंग करवाई जा सकती है। बच्चों, मेमरी ग्लैंड की वजह से जो ऑफस्प्रिंग है, नया जो चाइल्ड बनेगा फ्यूचर में, उसके लिए क्या किया जाएगा, मिल्क फीडिंग करवाई जाएगी बाय ह्यूमन फीमेल, ओके। सो व्हाट दैट ग्रोथ ऑफ ब्रेस्ट या फिर क्या नाम दिया, मेमरी ग्लैंड का फॉर्मेशन होने लग जाएगा। ग्रोथ ऑफ प्यूबिक एंड एक्सिलरी हेयर, अगेन व्हाट इज प्यूबिक हेयर, द ग्रोथ ऑफ हेयर अराउंड द जेनाइटल एरिया। जेनाइटल एरिया के आसपास किसका डेवलपमेंट होने लग जाता है, हेयर का, प्यूबिक हेयर का। एंड एक्सिलरी हेयर, हेयर अराउंड द आर्मपिट एरिया, वहां पर भी हेयर ग्रोथ होगी। रिलेटिवली मेल के कंपैरिजन में जो भी हेयर डेवलपमेंट होगा फीमेल में कंपैरेटिवली कम होगा। हेयर ऑन फेशियल पार्ट, है ना, जैसे मेल में आप देखते हैं कि बियर्ड और मुस्टाच का डेवलपमेंट होता है, फीमेल में भी होता तो है बट इतना ज्यादा नहीं होता है, रिलेटिवली कम अमाउंट में होगा। हेयर की ग्रोथ होगी, ओके, बट रिलेटिवली लेसर इन अमाउंट फेशियल हेयर, है ना, चेहरे के आसपास जो भी हेयर बनेगा, सॉफ्ट हेयर बनेंगे। ब्रॉडनिंग ऑफ पेल्विस, पेल्विस वाला जो रीजन होता है वो क्या हो जाता है, चौड़ा होने लग जाएगा। और राउंडेड शेप बॉडी में जो है राउंड शेप ज्यादा डेवलपमेंट होने लग जाएगा। फेमिनाइन वॉइस, है ना, इस आवाज स्वीटर होने लग जाएगी, है ना, फेमिनाइन वॉइस, लड़कियों जैसी आवाज आइडेंटिफाई किया जा सकता है कि ये आवाज आइदर मेल की है या फिर फीमेल की है। इनिशिएशन ऑफ मेंस्ट्रुअल साइकिल, वेरी इंपॉर्टेंट साइकिल ऑफ द फीमेल लाइफ, है ना, मेंस्ट्रुअल पीरियड्स का स्टार्ट हो जाना है, इनिशिएशन हो जाना, स्टार्टिंग हो जाना, दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स जो कि ऑर्गेनिज्म को फीमेल बना रहा है, मेल से डिफरेंशिएट कर रहा है।
और पर मंथ एग का फॉर्मेशन होगा, और वो अगर एग फर्टिलाइज नहीं होता है तो फीमेल बॉडी से ब्लड के फॉर्म में डेड होके डिस्चार्ज होने लग जाएगा। दिस पीरियोडिक फंक्शन is known as menstrual cycle, okay, which repeat after every 28 days in female, okay. Sexual desire just like boys, female में भी girls में भी क्या होगा, थोड़ा वो sexual desire डेवलप हो जाएगा। What are the female sex hormone? Estrogen and progesterone, दो अच्छे से याद नाम रखेंगे, ठीक है। एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन ये सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, ओके। प्यूबर्टी के टाइम पे इनका डेवलपमेंट हो जाता है, ग्रोथ होने लग जाती है, ओके बच्चों। तो आई थिंक ये सभी सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर के बारे में हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया है। राइट डाउन पूरा लिख लीजिए अच्छे से। ओके स्टूडेंट, तो आज की वीडियो में इतना ही। थैंक यू वेरी मच। आई होप आपको वीडियो समझ में आया होगा। हैव अ नाइस डे।